एक दिन जंगल में मुर्गी, तोता और बत्तख साथ साथ घूम रहे थे। अचानक तोते ने पेड़ के नीचे कुछ चमकता हुआ देखा। देखो, ये क्या है? तीनों पास गए तो देखा एक जादुई नीला मोती चमक रहा था। मुर्गी बोली, ये मेरे घर को रोशन करेगा। बत्तख बोली, नहीं, मैं इसे पानी में तैरूंगी। तोता बोला, अरे, मैं इसे आसमान से सबको दिखाऊंगा। तीनों फिर आपस में बहस करने लगे। तभी मोती तेजी से चमका और एक आवाज आई, लड़ाई मत करो, मैं तभी काम करूंगा जब तुम तीनों मिलकर रहोगे। तीनों एक दूसरे को देखने लगे और हंस पड़े। मुर्गी बोली, ठीक है, हम तीनों मिलकर इसका इस्तेमाल करेंगे। अंत में तोता कैमरे की तरफ देखकर बोला, अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर